अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक ठाक होंगे। और इस वक्त ये देखें आसमान का जो है ना हशर क्या हो रहा है। बेचारी की तबीयत सुबह से बहुत ज़्यादा ख़राब है, बहुत ज़्यादा। मेरे बच्चे की पूरा मेरा बच्चे जो है ना, ये देखें शक्ल, बस हालत मेरे बच्चे की बहुत ज़्यादा। बेचारी की तबीयत ख़राब है, आँखें देखें कैसी हो रही हैं ना। और मुझे इतनी परेशानी हो रही है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है काफ़ी बेटरमेंट आई है। सुबह से कुछ भी नहीं खाया है आयुष्मान ने, बस इस तरह लेटे हुए हैं और ये तबीयत हो रही है। आयुष्मान, हमने कुछ खाना है? नहीं, कुछ भी नहीं खाना। नहीं, ये सिर्फ हैप्पी मील खाने जो अच्छा, हैप्पी मील खानी है, लेकिन हैप्पी मील के अंदर उन्होंने बता दिया है ना मैं चिप्स खाऊंगा, ना मैं शेक पीऊँगा, ना मैं बर्गर खाऊंगा, बस मुझे सिर्फ टॉय चाहिए। तो उनको सिर्फ टॉय के लिए हैप्पी मील चाहिए। मैंने बोल दिया बाबा को हैप्पी मील ले आएंगे आपके लिए, ठीक है। तो इस वक्त ना आयुष्मान की हालत इस वक्त कुछ ऐसी है, तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं है। आप सब दुआ करें आयुष्मान के लिए कि क्या दिख रहा है? अच्छा, आप सब दुआ करें आयुष्मान के लिए कि अल्लाह मियाँ आयुष्मान को सेहत दें, तंदरुस्ती दें, आयुष्मान को शिफा अता करें, आयुष्मान ठीक हो जाए। फिर मैंने डॉक्टर सिद्रा को फ़ोन किया था, तो डॉक्टर सिद्रा ने मुझे बताई है मेडिसिन, वो मैंने इनके बाबा को भेज दी है, वो जो इंशाअल्लाह ताला ले आएंगे, तो वो फिर मैं आयुष्मान को दे दूँगी। बाकी मैंने ऐसे फ़ाइल बुला दी थी आयुष्मान को। और दूसरी चीज़, आयुष्मान को ना मैंने आयुष्मान के लिए बनाई है चाय। ये मैंने बनाई है आयुष्मान के लिए चाय। ये बेसिकली अदरक की चाय है। ये आयुष्मान की दादी जो है ना, नज़ला या खांसी हो ना तो उसमें, और सर्दियों में वैसे भी जो है ना आयुष्मान के ततियाल में यानी मेरे ससुराल में अदरक की ही चाय बनती है डेली बेसिस पे। हम लोग अदरक की चाय पीते हैं, और वही चीज़ मैं अपने घर में कंटिन्यू करती हूँ और उसको कर रही हूँ। और अदरक की चाय ही जो है वो मैं बनाती हूँ। और वो अदरक की चाय आप लोगों में भी किसी को भी खांसी नज़ला हो तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अदरक की चाय जो है वो आप लोग जो हैं घर में बच्चों को भी दे सकते हैं। आप अगर बच्चा बहुत छोटा है आपका, लाइक 6 मंथ्स का है, तो आप एक उसको एज अ दवा आपने ना 1 चम्मच मुंह में डाल दें, उससे भी बहुत फ़र्क पड़ता है ना। तबीयत बहुत बेहतर हो जाती है। नज़ला खांसी में बहुत फ़र्क पड़ता है, गले में जो है वो बड़ी एक सूथिंग इफ़ेक्ट होता है। और मैंने लोगों को बिस्किट भी खोल के दिया हुआ था, लेकिन जो है ना वो आयुष्मान से कुछ नहीं खाया जा रहा है। इस वक्त आयुष्मान की तबीयत ऐसी है, तो आप लोग दुआ कीजिएगा बहुत ज़्यादा कि आयुष्मान ठीक हो जाएं बिल्कुल। क्योंकि वैसे जो है ना आयुष्मान बहुत ज़्यादा शरीर है, शरारतें करवा लो आयुष्मान से, उछलते कूदते रहते हैं। जी बेटे, टाइगर उछलते कूदते रहते हैं, बहन को तंग कर रहे होते हैं, मामा को तंग कर रहे होते हैं ना आयुष्मान। शरारतें सारा दिन कर रहे होते हैं, भागते रहेंगे, जंप करते रहेंगे बेड के ऊपर। लेकिन जो है ना वो जब बिल्कुल ये डल हो जाते हैं ना, यानी बैठ जाते हैं, ये बिल्कुल इतने सुस्त हो जाते हैं, तो मुझे बहुत बुरा लगता है। यानी कि हम माओ को ना किसी भी हाल में सुकून नहीं है। बच्चा उछल रहा कूद रहा होता है, तंग कर रहा होता है, तो हम कहते हैं यार बहुत शरारती है बच्चा है। और जब ये बच्चा वही बच्चा जो है ना बिस्तर को लग जाता है ना, तो हमें जो है ना बहुत तकलीफ़ होती है। तो आप लोग दुआ कीजिएगा। अच्छा, मैंने इनको ना कार्टून्स कनेक्ट कर दिए हैं। ये माइंड क्राफ्ट्स लगाए हुए शायद इन्होंने ना। नहीं, वो माइनक्राफ्ट दिखाता हूँ है कौन से। तो बस इनको मैंने कार्टून्स देखने को कह दिया कि अच्छा चलें कुछ तो करें, क्योंकि ये बिल्कुल ना लेटे हुए थे, सुबह से कुछ भी नहीं कर रहे थे। लेकिन इन्होंने बड़े अच्छे बच्चों की तरह अपनी क्लास ली, ऑनलाइन क्लास। और वो आज इन्होंने कुर्ता शलवार और वो वेस्ट कोट पहना है ना, तो वो मुझे लगता है मेरी नज़र लग गई है। जी, जब ना पहले वाला टॉय आ गया ना, और मैंने बोला था मेरे बाबा से, बाबा मैंने बच्चे की तरह क्लास करूँगा, इसलिए बोल जाएगा मंगा इसके टॉयस बहुत बाबा इंशाल्लाह इनके लिए ना वो इसके टॉयस बहुत फन होते हैं। उनका यहाँ जो होता है ना टूटा होता है लाइन, वो पप कर सकता है, हड्डी दिखती है। अच्छा, तो बस आज इन्होंने क्लास ली बड़े अच्छे बच्चों की तरह, और उसके बाद इनको ना मेरी नज़र लग गई है, तो माशाल्लाह से बहुत अच्छे लग रहे थे। मैंने नज़र भी उतार दी इनकी। तो आप लोग भी दुआ कीजिएगा कि आयुष्मान की तबीयत ठीक हो जाए और ये बिल्कुल सही हो जाए। तो प्लीज़ काइंडली दुआ में आयुष्मान को ज़रूर याद रखिएगा। मुझे पता है आप लोग सब बहुत प्यार करते हैं आयुष्मान से, और जो है ना वो बहुत सारी खालाएँ हैं आयुष्मान की जो देख रही हैं, आयुष्मान को बहुत प्यार करती हैं, तो वो आयुष्मान के लिए ना ख़ास दुआ करेंगी। तो प्लीज़ दुआओं में आयुष्मान को याद रखिएगा और दुआ कीजिएगा कि आयुष्मान को अल्लाह ताला सेहत अता करें, शिफा अता करें, और आयुष्मान बिल्कुल ठीक हो जाए वैसे ही भागते खेलते। ओके फलीशा से बाय बाय, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।